हेलो एंड वेलकम टू माय चैनल। तो आज मैं आप सबके साथ काढ़ा बनाने की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, क्योंकि कुछ कमेंट आए थे मेरे पास कि काढ़ा की रेसिपी शेयर करो, तो इसलिए मैं शेयर कर रही हूँ। और काढ़ा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बड़े से पैन में पानी ले लिया है 1 लीटर के करीब, क्योंकि ये हस्बैंड के लिए बनाने वाली हूँ मैं और उनको बोतल में डाल के दूंगी। तो काढ़ा बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ले लिया है 1 इंच अदरक का टुकड़ा, जिसको कि मैं ग्रेट करके इसमें ऐड करूंगी। और आप चाहें तो कूट कर भी ऐड कर सकते हैं और इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है पानी में। और इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 5 से 6 तुलसी पत्ता। और तुलसी पत्ता ऑप्शनल है, क्योंकि हर जगह पे अवेलेबल नहीं होता है हर किसी के पास, तो आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज कोई बात नहीं, आप स्किप कर सकते हैं। और इसके अलावा मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ब्लैक पेपर स्प्रिंकल कर लिया है, और बहुत ज़्यादा नहीं डालना है ब्लैक पेपर, क्योंकि उससे दिक्कत होती है गले में। और उसके बाद इसको 15 से 20 मिनट तक अच्छी तरीके से बॉईल करना है, जब तक कि पानी थोड़ा सा कम ना हो जाए बॉईल होके। और जब ये बॉईल हो जाए तो गैस ऑफ कर देनी है। और इसके बाद इसमें मैं ऐड करूँगी 1 चम्मच के करीब हनी। और हनी जो है कफ में बहुत अच्छा काम करता है, इससे कफ की प्रॉब्लम और कोल्ड की प्रॉब्लम बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। तो कफ और कोल्ड के लिए बहुत अच्छी चीज़ है हनी और जिंजर। तो बस काढ़ा बन के रेडी हो गया है। मैं इसको 10 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दूंगी, और उसके बाद बस काढ़ा एकदम रेडी है। और ये मैं बोतल में डाल के हस्बैंड को पैक करके दे दूंगी। और आप चाहें तो मतलब बिना छाने भी इसको पी सकते हैं, ऐसे भी लेने में कोई दिक्कत नहीं है। और लेकिन मैं इसको छान के बोतल में डाल के दूंगी। हेलो एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज है थर्सडे, सुबह के 11:30 बज रहे हैं। मैं अभी जस्ट आई हूँ बिग बाजार से शॉपिंग करके। शॉपिंग का मतलब कि मैं सब्जियां लेके आई हूँ, और ज्यादा कुछ शॉपिंग नहीं है, मैं इतना भी शॉपिंग नहीं करती हूँ। सिर्फ मुझे सब्जियां लेनी थी, इस वजह से गई थी, और सिर्फ आधे घंटे में वापस आ गई हूँ। और अब मुझे करनी है लंच की तैयारी। घर की क्लीनिंग वगैरह सब कंप्लीट है, मैं सारा काम करके गई थी। आज मैंने सारा काम जल्दी कर लिया, क्योंकि मैं जल्दी उठ गई थी। मुझे पता था मुझे मार्केट जाना है, तो सारा काम कंप्लीट करके ही जाऊंगी। तो इस तरीके से सही रहता है, जब मार्केट जाने के बाद आपको घर साफ सुथरा मिले तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो स्पेशली मुझे तो ये सब करके जाना, काम करके जाना ही अच्छा लगता है कहीं बार पे। और पीछे पे मैंने लैपटॉप जो है चार्जिंग पे लगा दिया है, मुझे वीडियो एडिट करनी है थोड़ी बहुत। और अब मुझे जाना है लंच की तैयारी करने के लिए। जो मैं सामान सब्जियां लाई थी वो भी मैंने खाली नहीं करी है, तो ये सब करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का व्लॉग। तो किचन मेरा एकदम साफ है, मैं सारा साफ करके गई थी, और काउंटर टॉप वगैरह स्टोव मैंने सब क्लीन किया हुआ है। और ये सामान है, ये लेके आई हूँ, ये मुझे अब खाली करना है। तो इधर भी सब मैंने सिंक वगैरह वॉश करके गई थी, क्लीन करके। इतने सारे बर्तन मॉर्निंग में वॉश किए थे, ये अरेंज करके रखने हैं मुझे। और बाहर जो है बहुत तेज़ धूप आई हुई है, आज बहुत गर्मी हो रही है। तो अब मैं काम स्टार्ट करती हूँ। एक्चुअली यहाँ पे मेरा कुकर से हाथ जल गया है, तो इस वजह से ये मार्क आपको दिख रहा होगा, बड़ा ख़राब सा लग रहा है। तो अभी हील हो रहा है, तो इस वजह से इसमें ब्लिस्टर बन गया था, जो अब की बीच में टूट गया है, तो अब काफ़ी सही हो रहा है ये।
तो अभी मैं कर रही हूँ लंच की तैयारी, और लंच में बना रही हूँ सिंपल से आलू भुजिया, और इसको फ्राई करके सिर्फ इसमें मसाले ऐड करूंगी, ज़्यादा कुछ नहीं, क्योंकि आलू तो एकदम से पक जाते हैं अगर इसको पतले पतले स्लाइसेस में कट करके डालो तो। और इसके बाद मैं बनाऊंगी कढ़ी, क्योंकि काफ़ी दिनों से मैंने कढ़ी नहीं बनाई थी, हम लोग घर गए थे तो वहाँ भी नहीं बनाई, और उसके बाद यहाँ आके भी नहीं बनाई थी, तो आज बड़ा मन हो रहा था कढ़ी खाने का, और दही भी रखी हुई थी, तो इसलिए मैं आज बना रही हूँ कढ़ी और साथ में आलू। तो इधर कढ़ी में बॉईल आ रहा है और देखने में बहुत ही यम्मी लग रही है, और साथ ही साथ मैंने यहाँ पे सैलेड भी कट कर लिया है, और कढ़ी में ऐड करने के लिए मैंने हरा धनिया भी काट लिया है, और इधर साइड आलू की सब्जी भी तैयार हो गई है, मतलब आलू भुजिया रेडी हो गई है। और ये खाना देख के तो मुंह में पानी आ रहा था, बहुत तेज भूख लग रही थी, क्योंकि कढ़ी तो मेरी ऑल टाइम फेवरेट है। तो खाना वगैरह सब बन गया है, तो मैं एक बार काउंटर टॉप क्लीन कर दूंगी, क्योंकि बहुत ही खराब सा लग रहा था। और उसके बाद फिर मैं लंच पैक कर दूंगी हस्बैंड के लिए, और मैं भी अपना लंच करूंगी। तो अभी टाइम हो रहा है 5:45 का, और आप देख रहे हो कितनी तेज धूप आई है पीछे साइड से। तो बहुत गर्मी हो रही है, 2-3 दिन से तो बहुत ज्यादा ही गर्मी हो रही है, क्योंकि बारिश वगैरह हुई नहीं। अब बारिश ऐसे ही कम होती जाएगी तो गर्मी हो जाएगी। तो इसलिए मैंने लंच करने के बाद थोड़ी देर सो गई थी, तो मैंने ब्लॉग कंटिन्यू नहीं किया। तो अब मुझे बाकी के काम करने हैं। और ये जो कुशन आपको दिख रहे हैं, एक्चुअली ये कार में रखे हुए थे, और हमारे जो यहाँ वाले कुशन थे वो काफी खराब हो गए थे, और काफी पतले भी हो गए थे, तो इसलिए उनको मैंने हटा दिया है। हटाया नहीं है, वो दूसरी चेयर पे रखा हुआ है, इधर बांस वाली चेयर पे जो है इधर, तो यहाँ रखा हुआ है। और ये अभी हमने रिसेंटली लिए हुए थे, 5-6 मंथ हुए हैं आई थिंक। तो ये कार में रखे रहते थे, तो कार के लिए हम दूसरे वाले ले लेंगे, तो इसलिए तब तक मैं इनको यहाँ ले आई। यहाँ ज्यादा अच्छे लग रहे हैं ये।
तो अभी हो रहा है शाम का टाइम और मैं आ गई हूँ छत पे वॉक करने के लिए। और आजकल तो ऐसा हो रहा है कि दिन छोटे हो गए हैं और जल्दी से अंधेरा हो जाता है, तो इतना ज़्यादा टाइम नहीं मिलता है छत पे वॉक करने का, तो इसलिए मैं बस 15 से 20 मिनट वॉक करके आ जाती हूँ। और यहाँ पे नीचे एक हमारी जो लैंडलॉर्ड है उनकी दादी बात कर रही थी मुझसे कुछ, तो मैं उनसे बातें करने लग गई थी। और काफ़ी अच्छा वेदर होता है इस टाइम पे, ठंडी हवा चलती है, तो सब लोग छत पे ही वॉक करते हैं ऐसे में, तो बड़ा ही अच्छा लगता है। तो अभी मैं आ गई हूँ नीचे छत से वॉक करके, और पीछे आप देख रहे हैं टैप में से जो मैंने पाइप लगाया था वो टूट गया एक्चुअली, तो पानी ऐसे ही लीक करता रहता है, इसमें से लीकेज की बड़ी प्रॉब्लम है यहाँ पे। इसको कितनी बार बना लिया है फिर भी ठीक ही नहीं होता है, तो इस तरीके से चलता रहता है। अब मुझे करनी है डिनर की तैयारी और 7 बजने वाले हैं, पूजा करनी है, तो पहले मैं जो बर्तन पड़े हैं उनको वॉश कर लेती हूँ, उसके बाद मैं पूजा करूंगी, देन उसके बाद मैं डिनर तैयार करती हूँ। तो शाम के 7 बज गए हैं और आज मैं डिनर में बनाने वाली हूँ वेज नूडल्स, मतलब कि चाउमीन बना रही हूँ, क्योंकि आज हस्बैंड ने भी कहा है कि चाउमीन बनाओ, क्योंकि मैं मॉर्निंग में लेके आई थी, मैंने उनसे बोला मैं चाउमीन लेके आई हूँ, तो कह रहे कि चलो आज चाउमीन ही बना लो, रात में हल्का फुल्का सा खा लेंगे, रोटी सब्जी बनाने की जरूरत नहीं है, तो 10 मिनट में बन जाएगा। तो मैं ऐसा कर रही हूँ कि नूडल्स को जो है बॉईल करके रख देती हूँ और सब्जियां जो है कट कर देती हूँ। सब्जियों में ज्यादा कुछ स्पेशल तो है नहीं, प्याज कट करूंगी और एक शिमला मिर्च कट कर दूंगी, तो ये दो चीजें ऐड करूंगी शिमला चाउमीन में। तो ऐसा करती हूँ, इसको बॉईल करके रख देती हूँ और जब वो आएंगे तब उसके बाद में चाउमीन में तड़का लगा के इसको फ्राई कर लूंगी और 2 मिनट में बन जाती है, क्योंकि चाउमीन का ऐसा होता है ना, गरम गरम खाने में ज्यादा मजा आता है। तो यहाँ पे मैं नूडल्स बॉईल करने के लिए पानी रख रही हूँ और पानी में मैंने थोड़ा सा सॉल्ट भी ऐड कर दिया है और थोड़ा सा मैंने 1 चम्मच के करीब यहाँ पे ऑयल भी ऐड किया है, जिससे नूडल्स जो है स्टिकी नहीं बनते हैं। और सुबह के लिए भी यहाँ पे तैयारी कर रही हूँ, एक्चुअली मैं बादाम भिगो रही हूँ और चने, जो कि डेली रूटीन रहता ही है, तो कभी कभी भूल जाती हूँ, लेकिन वैसे तो मैं डेली भिगाती हूँ। सब्जियां मैंने सारी कट कर दी है, प्याज मैंने ज्यादा काटा है क्योंकि प्याज अच्छा लगता है चाउमीन में, और थोड़ा सा मैंने गार्लिक भी कट कर लिया है, इसमें दिख नहीं रहा है उतना लाइट की वजह से। और शिमला मिर्च मैंने थोड़ी सी ली है क्योंकि इतनी छोटी सी थी, इसमें बीज वगैरह हटाने के बाद इतनी सी हो पाई है। और चाउमीन भी इधर बॉईल हो चुकी है, मैं दिखाती हूँ आपको। तो एक बार मैं इसको चेक कर लेती हूँ।
तो ये पक चुकी है, मैं इसको बंद कर देती हूँ। लगा आप लोगों को आज का मेरा ये ब्लॉग। आई होप कि ये पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा। आई नो कि छोटा सा ही ब्लॉग था, लेकिन मैं आगे से प्रॉपर और रेगुलर ब्लॉग्स बनाने की कोशिश करूंगी। तो जो लोग मेरे चैनल पे नए आते हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ के साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। मैं मिलूंगी आपसे विद ए न्यू ब्लॉग। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।